भी डाल दिया और पानी भी डाल दिया। तो ये हम पेट पूजा कर लें। उसके बाद अब इनको रेस्ट भी चाहिए होती है। खाने के बाद अंदर ही घूमते फिरते रहेंगे। इसको भी हमने डाल दिया खाना पानी। इसका पानी आ गया, खुद आ गई। और ये दरअसल की उनकी माँ है। ये जो फीमेल है ना, ये जो बच्चे हैं ना, इनकी माँ है। इनका बाप मैंने भेज दिया था, सेल आउट कर दिया था कि पैसे अच्छे मिल रहे थे। भी डाल दिया पानी, खाना, ये फूड। उसके बाद नीचे वालों को भी हमने पानी वगैरह डाल दिया, खाना भी डाल दिया है।